दिल्ली के बादली विधानसभा के सरसपुर अंडरपास में कुछ पहले में दर्दनाक हादसा हुआ जिसमें 2 बच्चों की जान चली गई थी। यह हादसा केजरीवाल सरकार के विधायक की लापरवाही के कारण हुआ था। दरअसल बीते दिनों बारिश के कारण सरसपुर अंडरपास में जल भरा हुआ था और इसी जलभराव में करंट आ रहा था। जब नज़दीक के रहने वाले 2 बच्चे अंडरपास में जलभराव के कारण यहाँ पहुंचे तो वह दोनों ही करंट की चपेट में आ गए, जिस कारण उनकी मौत हो गई। तब से लेकर अब तक ये अंडरपास बंद पड़ा हुआ है। लोगों की आवाज़ आई तो रोक दिया गया, लेकिन हैरानी की बात तो यह है कि लोगों को ये समझ ही नहीं आ रहा कि उसे हादसे के बाद यहाँ से लोगों की आवाज़ आई और इस रास्ते को बंद क्यों किया गया। आम आदमी पार्टी के विधायकों द्वारा बारिशों से निपटने और जलभराव न होने के दावे किए गए थे, लेकिन जब बड़े नालों की सफाई नहीं होगी तो बारिश का पानी आखिर जाएगा कहाँ। अंडरपास में भी पानी निकासी की कोई उचित व्यवस्था नहीं की गई, जिसके कारण इतना बड़ा हादसा हुआ, लेकिन अब इसकी जिम्मेदारी लेने वाला कोई नहीं। अंडरपास से वाहनों की आवाज़ आई बंद है, लोग परेशान हैं और लोगों को इस अंडरपास के बंद होने की वजह से कई किलोमीटर दूर घूमकर आना जाना पड़ता है। क्या नाम है सर? अशोक जी, क्या समस्या है? कब से अंडरपास बंद है? ये तो सावन में अगस्त से ही बंद है। अच्छा, क्या समस्या है कि क्यों नहीं खोला जा रहा है? मैं भी देख रहा हूँ, काम चल रही है, पाइपलाइन बिछाई गई है पानी निकासी के लिए। अच्छा, अब कब तक चालू होता है? आने जाने की कितनी समस्याएं होती है सर? आने जाने पैदल यात्रियों को सबसे ज़्यादा समस्या है। हाँ, कितना फेर होके जाना पड़ता है? 2 किलोमीटर घुमाव बढ़ जाती है। 2 किलोमीटर। अच्छा, ये जब पाइपलाइन बिछाया जा रहा है, क्या लग रहा है इससे सुविधा मिल सकती है? चालू होने के बाद ही तो पता लगेगी कि सक्सेस है या नहीं है। तो अभी तो फिलहाल कितनी समस्या? फिलहाल कुछ अभी तो काफ़ी समस्या है। अच्छा, कब तक चालू होगा कोई पता नहीं है? कोई पता नहीं, अभी तो आधी तक पाइपलाइन नहीं गई, आधी नाली में तो मिलाया नहीं गया। अच्छा, आगे लोग उसका भी दुकान से इधर ही है। तो ये समस्या तो जैसे आप बता रहे हैं कि लगातार जाने आने में समस्या हो रही है। आने जाने में पैदल यात्रियों को बहुत ज़्यादा समस्या, तो 2.5 किलोमीटर बढ़ गई है, घुमाव हो गई है। क्या नाम है सर? राजेश शर्मा। राजेश जी, एक कौन सी जगह है? यह बादली अंडरपास। अंडरपास है सर। कुछ टाइम पहले इसी अंडरपास में बच्चे की मौत हुई, आखिर क्या रीजन है, क्यों बंद है ये सर, यहाँ पे पानी भर जाता था तो आसपास से बस्ती वाले आ जाते थे, वो नहाते थे। अब वो किसी बच्चे को पता नहीं होगा गहराई का, कुछ क्या पता चला, वो डूब गए थे 2 बच्चे मेरे ख्याल से। मेरे को इतना पता नहीं, बताते 2 बच्चे डूब के मर गए थे। तो जब से इसे बंद कर दिया था परमानेंट, कोई अंदर ना आए बाहर ना जाए, और यहाँ पे पानी वानी का अपना ठीक कर रहे हैं, पाइप वाइप डले। ये कब से काम हो रहा है पाइप इसके? तो सर यहाँ पर हो गया मेरे ख्याल से 1 महीने के आसपास तो। अच्छा, कब तक खुलने के चांस है, कोई पता है? ये सर मेरे ख्याल से 1 हफ्ते में, 1 हफ्ते के अंदर रेडी हो जाए। 1 हफ्ते का रेडी हो जाएगा। तो लग रहा है कि खुल सकता है या नहीं खुलेगा अभी तक? खुल जाएगा 1 हफ्ते में। 1 हफ्ते में खुल जाएगा।